हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं फैमिली हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आयुर्वेद की खांसी के लिए, आयुर्वेद की कफ के लिए बहुत ही मानी जानी औषधि। यह बिल्कुल क्लासिकल मेडिसिन है जो लगभग सभी ब्रांड में अवेलेबल है, जिसका नाम है लौंग आदिबटी। ये बहुत ही मशहूर औषधि है जो कि किसी भी प्रकार की खांसी के लिए बहुत ही मानी जानी आयुर्वेद की औषधि है। इसे प्रॉपर समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लेकर के आऊं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुख में, स्वस्थ और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं टॉपिक पर। तो आज के टॉपिक में है लवंग आदिबटी। तो इसे समझने से पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में जान लेते हैं, तो ये दवा प्रॉपर समझ में आएगी। तो जैसे कि इसके नाम से ही पता लग रहा है, लवंग आदिबटी यानी इसके अंदर लौंग है। इसका मुख्य इंग्रेडिएंट लौंग है, जिसके वजह से ही ये जो है लवंग आदिबटी इसका नाम पड़ा हुआ है। इसके अलावा अगर हम इसके बात करें, लौंग के अलावा इसके अंदर क्या है, तो इसके अंदर मिला हुआ है बहेड़ा का छिलका, काली मिर्च, कत्था, इन सबको मिला करके, इन सबको बबूल के छाल के क्वाथ में मिला करके जो है इसको गोलियां बनाई जाती हैं, जिसके वजह से ही ये बहुत ही कारगर साबित होता है। जैसे कि आप इसका इंग्रेडिएंट देख रहे हैं, इसका हर इंग्रेडिएंट्स खांसी के लिए बहुत ही कामयाब औषधि के रूप में माना जाता है। और उसके बाद अगर हम इसके फायदे की बात करें तो यह किसी भी प्रकार की खांसी, चाहे सूखी हो या गीली हो, उसको खत्म करने में बहुत ही कारगर साबित होता है। कई बार सीने में कफ जमा हो जाता है, जिसको खांसने से भी नहीं निकलता और सीने में दर्द होता है, गले में दर्द होने लग जाता है। तो उस कंडीशन में अगर आप लवंग आदिबटी को एक एक करके चूसते हैं तो बहुत जल्द आपको असर देखने को मिलेगा। कफ की वजह से सांस लेने में हो रही प्रॉब्लम्स में भी बहुत अच्छा फायदा करता है। यह किसी भी प्रकार के कफ को दूर कर श्वास नली को साफ करने में बहुत ही ज्यादा मदद करता है, जिससे कफ के अंदर भी सांस लेने में आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये तो थे सारे फायदे। अगर हम इसके डोज की बात करें तो इसका एक एक गोली मुंह में रख करके दिन में 5 से 6 बार अगर आप चूसते हैं, प्रॉब्लम ज्यादा है तो आपको बहुत ही जल्द राहत मिलेगी। और जल्द असर के लिए बहुत ही ज्यादा खांसी है, बहुत ही ज्यादा कफ जो है जकड़ रखा है, तो जल्द इफेक्ट के लिए जो है आप इसको किसी आयुर्वेद के कफ सिरप के साथ अगर आप लेते हैं, या फिर सीतोपलादी चूर्ण के साथ, या फिर स्वसारी प्रवाही सिरप के साथ अगर आप इसको लेते हैं तो बहुत जल्द आपको आराम मिलेगा। और आप देखेंगे कफ खांसी, किसी भी प्रकार की खांसी हो, उसमें आपको बहुत ही जल्द राहत मिल गई है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट पे बताएं, और अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और पूरी की पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट किसी और अच्छी जानकारी के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।